स्वागत है फूडी मसाला में। और आज हम बनाएंगे रोस्टेड चने दाल का पाउडर। तो ये वही पाउडर जो मैं अक्सर अपनी रेसिपी में डालता हूँ और आप सभी को बोलता हूँ कि अगर आप डिमांड करेंगे तो मैं बना दूंगा, क्योंकि मुझे मालूम है ये बार बार सभी को पूछने में दिक्कत होगी। मैं बार बार एक ही लाइन लिख देता हूँ, वो सही नहीं है, इसलिए मैं डायरेक्ट ही इसको बना के दिखा दिया हूँ और आप जब चाहे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 वीक तक ये एयर टाइट कंटेनर में ख़राब नहीं होता है। आप आराम से इसको डालिए, बनाइए। नमक इसमें ऐड ना करें, ऐड आप बाद में करें जब भी आपको डालना हो। तो ये उसका फ्लेवर एनहेंस कर देता है किसी भी सब्जी का, तो प्लीज़ डालिए हो सके तो। बाकी प्रोसेस हम आपको वीडियो में बताते हैं किस तरीके से इसको बनाना है। तो चलिए फिर चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो यहाँ पे हमने चना दाल 1 कप के आसपास लिया है हमने, ठीक है। आप क्वांटिटी अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। फेनल सीड सौंफ 1/3 है टीस्पून। इसके बाद क्यूमिन सीड जीरा 1/3 है टीस्पून। अजवाइन 1/3 है टीस्पून। कैरम टर्मरिक हल्दी 1/4 है टीस्पून। रेड चिली पाउडर 1/4 है टीस्पून। कोरिएंडर पाउडर 1/4 है टीस्पून। यहाँ पे हमने कोरिएंडर सीड भी लिया है और यहाँ पे हमने क्यूमिन पाउडर भी लिया है। तो ये सब यहाँ पे 1/3 क्वांटिटी में है, जो कि आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। जैसे ही आप क्वांटिटी चने दाल की, रोस्टेड चने दाल जो हमने ली है, ग्राम जो आता है उसको हमने रोस्टेड लिया है। इसकी क्वांटिटी बढ़ेगी तो मसाले की क्वांटिटी भी आप बढ़ा सकते हैं। तो बस यही मसाले हमने लिए हैं। पिसे हुए धनिया भी है और खड़ा धनिया भी है, पिसा हुआ जीरा भी है और खड़ा जीरा भी है। इस बात का ध्यान रखें। दोनों की क्वांटिटी 1/3 है, ठीक है। तो अब इन सब खड़े मसालों को हम भून लेंगे, ठीक है। सबसे पहले इसमें जीरा, सौंफ और खड़ा धनिया डाल के हम रोस्ट कर लेंगे। इसके बाद हम लास्ट में चने दाल के बाद भी सबसे लास्ट में जो रोस्टेड चना दाल है उसके बाद हम अजवाइन डालेंगे। इसको तुरंत ना डालें और लो टू मीडियम फ्लेम, बिल्कुल भी तेज़ ना करें। हमें 5 मिनट तक भूनना है, लो टू मीडियम, ओके। यानी 30% सिर्फ आपकी फ्लेम ऑन होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रहे, ठीक है। बहुत उसको चलाते रहें कंटिन्यू, फ्लेम हाई ना करें। तो इस तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। थोड़ा उसको ठंडा होने दें, बाहर निकाल लें, ठंडा होने दें। जिस तरीके से हमने निकाल लिया है, एकदम से गर्म ना पीसे, नहीं तो ये मसाले ख़राब हो सकते हैं, ठीक है। और आपकी मिक्सर ग्राइंडर में भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो इस तरीके से हम कर लेंगे। अब इसमें पिसे हुए मसाले जो हमने लिए थे वो अब इसमें डालेंगे और उसको भी थोड़ा सा चम्मच से मिक्स, वैसे तो मिक्सर में मिक्स हो ही जाएगा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। देखिए ये सारे मसाले हम डाल देंगे इसमें इस तरीके से, जैसा आप देख पा रहे हैं। हल्दी हो गया, लाल मिर्च हो गया, ठीक है, पिसी हुई धनिया पाउडर हो गए, तो ये सब इसमें डाल देंगे। तो इस तरीके से इसको चम्मच से मिक्स भी कर लेंगे थोड़ा सा, वैसे तो मिक्सर में मिक्स हो ही जाएगा ऐसा। और ध्यान रहे इसको दरदरा पीसना है, एकदम से बिल्कुल भी फाइन नहीं करना हमें। तो इस तरीके से 1 ग्राम पाउडर आप या चना रोस्टेड पाउडर आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख लें। ये 1 हफ्ते तक तो क्या ख़राब नहीं होता, ये तो मैं बोल रहा हूँ क्योंकि मैं यूज़ करता हूँ। आप इसे स्मॉल क्वांटिटी में ही बनाएं, जब आपको ज़रूरत हो 1 हफ्ते का बना लें, फिर बना लें। तो इस तरीके से दोस्तों ये ग्राम पाउडर तैयार है, या ग्राम मसाला या रोस्टेड चना दाल मसाला जो हम स्पाइसेस के साथ बनाते हैं और मैं जो हमेशा यूज़ करता हूँ। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों। तो फिर आने वाले नई रेसिपी के साथ मिलते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक यू एवरीवन।